छोटे तोते डॉक्टर ने बड़े हाथी को इंजेक्शन दे दिया। अब मैं भागता हूँ। ये लो डॉक्टर साहब का टीका, भागो। छोटे तोते डॉक्टर ने कुत्ते को इंजेक्शन दे दिया। अब मैं भागता हूँ। इंजेक्शन लग गया, अब भागो। बस थोड़ी सी सुई लगेगा। बहुत मजा आया। पकड़ो मुझे। ये लो टीका। अरे ये क्या किया? मुझे गुडगुडी हो रही है। चलो ये इंजेक्शन ले लो। ठीक है, मैं चलता हूँ। लग गई सुई।